नमस्कार मुतों मैं दिवेत्र कुमार यातु मुंबई से दफली उसके दर्शुकों के लिए कुछ मुक्तक लेकर आया हूं सुनिये का सच जुबाँ जब कहे आंख जुगती नहीं सच जुबाँ जब कहे आंख जुगती नहीं बात अपनों की तीखी भिचुबती नहीं मैल दिल में अगर हो भरा फिर वहां लाख गोशिश करो पीत रुदती नहीं लाख गोशिश करो पीत रुदती नहीं भीड में भी अकेले चले थे कभी जैसे जलता है सूरज जले थे कभी प्यास भी जब लगी तो समंदर दिया बीच अपनों के हम भी पले थे कभी बीच अपनों के हम भी पले थे कभी मित्रों कई बार हम प्या करते हैं बहुत जादा आशाएं रख लेते हैं चार पंपियां तो है कि आपके सामें रखता हूं जाने क्यूं बैठा रहा लिए रात भर आस मुख पर गिरती ओस से बुझ जाएगी प्यास बुझ जाएगी प्यास एक और निम तक आपके सामें रखता हूं दर्द शीतल शिलाओं सजलता कभी प्यार काताप पाकर पिखलता कभी दर्द कितने ही आचल भिगोता यहां आखने बन के बादल जुबलता कभी आखने बन के बादल जुबलता कभी अगला भिगोत आपके सामें रखता हूं सीख लेते अगर हम भिचाला कियां व्यर्थ किसमत को ही दोश देते रहे कौन सी थी न जाने वो मजबूरियां कौन सी थी न जाने वो मजबूरियां मित्रों आपके सामने एक कुंडली अच्छन रखता हूं जिसका स्यूशट है बढ़ बोला च्छन सुनेगा बढ़ बोला जो वैकती हो उससे रखिये दूर दिंगे जब वो हांकता उलजाता भरपूर उलजाता भरपूर पड़े वह स्वापन दिखाता सचसे को सो दूर हवाई किले बनाता कहता कभी दीरेंद्र जूट का उरन खतोला सच की धरती छोड लिये उरता बढ़ बोला सच की धरती छोड लिये उरता बढ़ बोला भगवान रामपरा हरी ते गहनाक्षरी छंद आपके सामने रखता हूं सुनेगा लोभ और भोग के कुछ चक्र में फसा मनुष्य धन धान से कभी लगाव छोड ना सका किन्तु एक हुआ राम पावन पुनीत नाम त्याग वाला अपना सभाव छोड ना सका और प्रेरना के स्रोत दो अनेक ही हुए यहां पे किन्तु किन्तु कोई राम सा प्रभाव छोड ना सका और राम के ही जैसा मैं कहने वाला व्यक्ति भी तो मैं भगवान वाला भाव छोड ना सका मैं मुखक वाल वाला भाव छोड ना सका आप सभी लोग ने मुझे सुना धन्यवाद तन्गीत की स्वाद लहरीयों से सांस्क्रित एक तने बाने तक चंबल के पिढ़ों से नकसलवादियों के गर तक जोपड़ी से महलों था थेलो से मेलों था पक़दंडियों से सड़कों था गाउं से शेहरों ता, व्यापार से उद्योगों ता, राज़्टीती से उटनीती ता, दखन नीउज, आपके हत्त, आप देख रहे हैं, दखन नीउज